इंडस्ट्रियल ड्राफ्टिंग बी थर्ड सेमेस्टर मेकाट्रॉनिक बेस्ड ऑन जीटीयू अहमदाबाद सिलेबस सेम यूनिट 6 मैकेनिकल एलिमेंट्स फॉर पावर ट्रांसमीटर में रिजिड एंड फ्लेक्सिबल कपलिंग के बारे में आज बात करेंगे। शाफ्ट कपलिंग, शाफ्ट कपलिंग आर यूज्ड टू ज्वाइन आर कनेक्ट टू शाफ्ट इन सच ए वे दैट व्हेन बोथ द शाफ्ट रोटेट they act as a one unit and transmit power from one shaft to another. Shaft to be connected or coupled may have collinear axle, intersecting axle or parallel axle at a small distance. Based on the required, the shaft coupling are classified as rigid coupling, flexible coupling, loose or disengaged coupling and non-aligned coupling. Rigid shaft coupling. Rigid shaft coupling are used for connecting shaft having collinear axis. These are further subclassified into muff or sleeve coupling and flexible coupling. Sleeve and muff coupling. This is the simplest of all coupling. It consists of a sleeve called muff, generally made of cast iron, which is fitted over the end of the shaft to be connected after properly aligned the keyway in the shaft and sleeve. A shank key is driven in, thus making the coupling instead of a single key running the entire length of the sleeve. It is desirable to use two keys which may be inserted from the outer end of the sleeve, thus the overcoming the possible misalignment between the keyways. Muff butt muff coupling. In this, the end of the two shaft to be coupled butt against each other with the sleeve key to them. देखिए इस कपलिंग में क्या, ये जो शाफ्ट है, शाफ्ट के ऊपर एक की है और यह कपलिंग होता क्या है कि ये इस शाफ्ट पर की लगाकर यह स्लीव को हम चढ़ा देते हैं, उसके बाद ये वाला जो शाफ्ट है ये इसमें इंसर्ट करते हैं इस की के साथ में, और इस तरह का जो कपलिंग होता है इसमें कोई कपलिंग के लिए कोई बोल्ट और कुछ नहीं लगाते हैं, यह डायरेक्ट की के सपोर्ट से ही कपल जाता है, इसको मफ बट मफ कपलिंग बोलते हैं। हाफ लैप मफ कपलिंग. इन दिस द एंड ऑफ द शाफ्ट ओवरलैप ईच अदर फॉर ए शॉर्ट length. The taper provided in the overlap prevent the axial movement of the shaft. Here too, after placing the muff over the overlapping end of the shaft, a saddle key is used to make the coupling. ये देखिए यहाँ क्या है, ये जो sleeve है इस shaft के ऊपर जैसे हम muff coupling में चढ़ाए थे वैसे यहाँ चढ़ाएंगे, but यहाँ क्या करते हैं shaft को देखिए ये यहाँ से cutting करते हैं, मतलब ये वाला shaft और ये shaft में एक tape बना देते हैं जो आपस में मैच कर जाता है और यह आपस जुड़ जाता है, बट ऊपर एक की ऊपर स्लीव चढ़ा देते हैं, इस तरह से हाफ लैप मफ कपलिंग होता है। स्प्लिट मफ कपलिंग. इन दिस द मफ इज स्प्लिट इनटू टू हाफ एंड आर रिसेस. ए नंबर ऑफ बोल्ट एंड नट आर यूज्ड टू द कनेक्ट द मफ हाफ एंड द रिसेस प्रोवाइडेड accommodation to the bolt head and nuts. For making the coupling, a shank key is first placed in the position and then the muff half are joined by bolt and nut. This type of coupling use heavy duty work since both the key and friction grip transmission the power the torque. ये देखिए इसमें क्या होता है, ये half अलग और ये half अलग. Shaft के ऊपर हमने key लगा दिया और ये हाफ कपलिंग ऊपर से या नीचे से लगाकर इनको बोल्टिंग कर देते हैं, यहाँ और यहाँ बोल्टिंग कर देंगे. देखिए जैसे यहाँ पर और ये जुड़ जाता है, ये इस तरह साइड में देखिए इस तरह से इस कपलिंग, जब भी खोलना होगा ये बोल्ट खोल देंगे और ये पार्ट अलग उठा देंगे, पार्ट अलग उठा देंगे और साफ डिसमेंटल हो जाएगा. फ्लैंज कपलिंग. दीज आर द स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ कपलिंग मोस्ट extensively used in the flange coupling. Flange are either fitted or provided at the end of the shaft. The flange are fastened together
by mean of a number of bolt and nut. The number and size of the bolt depend upon the power to be transmitted, and hence the shaft diameter. देखिए shaft है, इस पर एक की, इधर वाले shaft में एक की है और इधर वाले shaft में एक की है. इनके ऊपर यह एक पार्ट का कपलिंग है और एक पार्ट, इन दोनों कपलिंग को इस बोल्ट से ये यहाँ पर नट बोल्ट लगा के देखिए इस तरह से टाइट कर देते हैं तो दोनों पार्ट जुड़ जाते हैं. इसको फ्लेंच कपलिंग बोलते हैं. इनका होल की का साइड इस शाफ्ट के डायमीटर पर डिपेंड करता है. फ्लेंच कपलिंग विद डिटेचेबल फ्लेंच. In this case, two flanges are key, one at the end of each shaft by mean of the sanket. But for ensuring correct alignment, a cylindrical projection may be provided on one flange which fits into the corresponding recess in the other. In the design shown in figure, the bolt head and nut are exposed and the liable to the causes injury to the workman. Hence, a protection, the bolt head and nut may be covered by providing a annular projection of each flange. A flange coupling using this flange is a called a protected flange coupling. ये देखिए जो पिछले वाले फ्लैंज कपलिंग में हमने बात किया था उसमें यह ये देखिए प्रोजेक्टेड नहीं था, उसको हम अन प्रोटेक्टेड टाइप कपलिंग बोलते हैं, इसको प्रोटेक्टेड टाइप भी कपलिंग भी बोलते हैं. इसमें क्या होता है, ये रिंग, ये देखिए ये रिंग टाइप कवर रहता है कि अगर ये बोल्ट टूटा है तो ये यहाँ पर रुक के स्पीड स्लो हो जाएगी. दूसरा, ये शाफ्ट का अलाइनमेंट के लिए इन साइड में ये देखिए ये एक रेसेस डेवलप कर देते हैं जिससे जब कपलिंग को फिट करते हैं तो ये बराबर इसी रेसेस में फिट हो जाता है. साथ में ये बोल्ट के प्रोटेक्शन के लिए रिंग आ जाता है. इसे हम कहते हैं फ्लेंज कपलिंग विथ डिटेचेबल फ्लेंज आर प्रोटेक्टेड टाइप कपलिंग. सॉलिड फ्लेंज कपलिंग, कपलिंग फॉर द मैरिन आर द ऑटोमोटिव प्रोपेलर शाफ्ट डिमांड ग्रेट स्ट्रेंथ एंड रिलायबिलिटी. फॉर दिस एप्लीकेशन द फ्लेंज आर फोर्स इंटीग्रेटेड विद द शाफ्ट. द फ्लेंज आर ज्वाइंट टूगेदर बाय मीन ऑफ द नंबर ऑफ हेडलेस टेपर बोल्ट. ये देखिए ये शाफ्ट है, इस कपलिंग के साथ ही इनबिल्ट रहता है, ये इधर इनबिल्ट रहता है, ये ब्रेकिंग का दिया हुआ, और इसको ये टेपर बोल्ट से टाइट कर देते हैं जो हैवी ड्यूटी के लिए काम आता है. फ्लेक्सिबल कपलिंग, परफेक्ट अलाइनमेंट ऑफ टू शाफ्ट इज इम्पॉसिबल टू अचीव एंड डिफिकल्ट टू मेंटेन बिकॉज ऑफ द इनविटेबल बेयरिंग वियर एंड अदर रीजंस. To overcome that trouble, flexible coupling are employed. These permit relative rotation and variation in the alignment of the shaft axis within certain limits. Boost pin type flange coupling. It is the modified version of the protected flange coupling. In this, bolts are replaced by the boost pin. The similar end of the pin are rigid fastened by the nut to one of the flange, while the enlarged end are covered with the flexible material like leather or rubber or boost in the other flange. The flexible medium takes care of the misalignment, if any, and act as a shock absorber. These coupling are the used to connect the prime mover or and the electrical motor and the centrifugal pump. Yeah, dekhiye. जो प्रोटेक्टेड टाइप कपलिंग जिसके पहले हमने देखा था उसमें यहाँ पर बोल्ट में यहाँ से यहाँ तक के बूस लगा दिया हमने. इससे क्या होगा, अगर अलाइनमेंट में थोड़ा भी कमी रहेगी या मिस रहेगा तो उसको ये बूस मेंटेन कर देता है और बाकी एज इट इज फ्लेंज कपलिंग जो प्रोटेक्टेड टाइप होता है उसी टाइप का एक कपलिंग होता है. कंप्रेशन कपलिंग, this consists of the compression steel sleeve which fits on to the end of the shaft to be coupled. The sleeve corresponding to the shaft diameter and its outer surface is of double conical form. The sleeve has one through cut longitudinal and
five other cuts, equi-spaced but running alternatively from opposite end to about 85% of its length, making it radially flexible. The two flanks use above conical bore and are drawn toward each other by means of the number of the bolt and nut, making the sleeve firmly compressed onto the shaft. Here the friction between the shaft and sleeve assists power transmission and the bolt do not take any load. Because of the presence of flexible sleeve, the coupling take care of both axial and rectangular misalignment of the shaft. यहाँ देखिए प्रोटेक्टेड टाइप की जो कपलिंग है ये उसी तरह की कपलिंग होती है, बट यहाँ पर ये वाला पार्ट शाफ्ट के ऊपर ये वाला जो पार्ट होता है एक टेपर टाइप का कोनिकल टाइप का फॉर्म होता है, इसकी वजह से शाफ्ट में जो एक हैवी ड्यूटी लेने और साथ में ही मिस अलाइनमेंट का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है, इसलिए इसको कंप्रेशन कपलिंग बोलते हैं। डिसएंगेजिंग कपलिंग, डिसएंगेजिंग कपलिंग आर यूज्ड व्हेन द पावर ट्रांसमिशन फ्रॉम वन शाफ्ट टू अनदर इज इंटरमिटेंट, विथ दिस द शाफ्ट कैन बी एंगेज और डिसएंगेज एंड व्हेन द रिक्वायर्ड even during the rotation, a disengaging coupling is generally consist of one part firmly fixed to the driving shaft and another one mounted with the provision for the sliding over the driven shaft. The part that is mounted on the driven shaft can be made to the slide at will to engage or disengage from the rotating driven shaft. The following are the example of disengaged coupling. Claw coupling. In this, each flange have a number of identical claw which engage into the corresponding recesses in the flange. One flange is firmly fitted to the driving shaft by means of a taper shank. The other one is placed over the driving shaft by two feather key so that it can slightly freely on it. The sliding flange has a groove on the boss into which the fork end of the lever fits. By operating the lever, the sliding flange may be moved so as to engage with or disengage from the fixed flange. This type of coupling generally used on the slow speed shaft. देखिए यहाँ पर ये इस तरह से जो क्लाउज बने रहते हैं और दूसरे वाले में भी ऐसे ही रहेंगे, तो वो दूसरे वाले का यहाँ पर फिट हो जाएगा, इसीलिए इसको जब नज़दीक ला करके ये साफ देखिए इधर मोटर होगा और इधर रिड्यूसर होगा, तो जिस तरह से ला के एंगेज कर देंगे तो ये आराम से एंगेज हो जाए। जब भी मोटर या रिड्यूसर प्रॉब्लम आता है अगर उसको डिसएंगेज करेंगे तो ये ईजी वे में डिसएंगेज कर सकते हैं। इसमें फिक्सिंग के लिए कोई भी बोल्ट या स्लीव नहीं लगाया जाता है। कोन कपलिंग, इन दिस टू शाफ्ट में बी कपल्ड टुगेदर बाय मीन ऑफ टू फ्लेंज विद कोनिकल सरफेस ऑन द इनसाइड वन एंड ऑन द आउटसाइड ऑफ द अदर बाय वर्च्यू ऑफ फ्रिक्शन। हियर टू वन फ्लेंज इज फॉर्मली फिटेड टू द ड्राइविंग शाफ्ट बाय मीन ऑफ ए टेपर संकी वेयर एज द अदर स्लाइड फ्रीली ओवर ए फीदर की फिटेड टू द ड्राइविंग शाफ्ट। द स्लाइडिंग फ्लेंज मे बी मूव्ड बाय मीन ऑफ ए फॉर्क लीवर फिटेड इनटू द ग्रूव प्रोवाइडेड ऑन इट। ये देखिए ये आपका एक कपलिंग हुआ, उसके ऊपर में ये दूसरा आके रेस्ट कर जाता है और ये जब इनको हम प्रेस करके फिट कर देते हैं तो ये इसके ऊपर ओवरलैप हो जाता है और इससे एक दूसरे से कनेक्ट होकर के जो फ्रिक्शनल जो रेजिस्टेंस आता है
उसकी वजह से ये चलते हैं। इस पर इनको आपस में जोड़ने के लिए किसी भी तरह का नट बोल्ट यूज नहीं होता है, इसको कोन कपलिंग बोलते हैं। नॉन अलाइंड कपलिंग, नॉन अलाइंड कपलिंग आर यूज टू ट्रांसमिट पावर बिटवीन टू शाफ्ट विच आर नॉट कोएक्सियल। इसमें यूनिवर्सल कपलिंग या हुक ज्वाइंट आता है। इट इज ए रिजिड कपलिंग दैट कनेक्ट टू शाफ्ट, दोज एक्सेस इंटरसेक्ट इट एक्सटेंडेड। इट कंसिस्ट ऑफ द टू फॉर्क विच आर की टू द शाफ्ट। द टू फॉर्क आर पिन ज्वाइंट टू ए सेंट्रल ब्लॉक विच हैज टू आर्म ए राइट एंगल टू ईच अदर इन द फॉर्म ऑफ ए क्रॉस। द एंगल बिटवीन द शाफ्ट मे बी वेरीड इवन व्हाइल द शाफ्ट आर रोटेटिंग। ये देखिए इसमें क्या होता है, ये इसमें शाफ्ट लग गया और ये जो देख रहे हैं आप सी टाइप का, इसमें दूसरा वाला ये पार्ट आकर के और इस बोल्ट के थ्रू इसमें कर लेते हैं। इसमें फायदा क्या होता है कि ये देखिए, ये आपका इस डायरेक्शन में अप डाउन, ये एक्चुअली अगर फ्लेक्सिबिलिटी चाहिए वो इसमें मिल जाता है, जिससे मिस अलाइन भी अगर कपलिंग हुआ तो भी चल जाता है। ये इस शेप में, इसमें साफ लगेगा और इसमें घर साफ लगेगा और ये इंसर्ट यहाँ पर आके सेट हो जाएगा, जिसमें यह बोल्ट पिन से लॉक हो जाता है। ओल्डहम कपलिंग, इट इज यूज टू कनेक्ट टू पैरेलल शाफ्ट दोज एक्सेस आर एट ए स्मॉल डिस्टेंस अपार्ट। टू फ्लैंज ईच हैव ए रेक्टेंगुलर स्लॉट आर कीड वन ऑन ईच साइड। द टू फ्लैंज आर पोजिशन सच दैट द स्लॉट इन वन इज ए राइट एंगल टू द स्लॉट इन द अदर। टू मेक द कपलिंग ए सर्कुलर डिस्क विथ टू रेक्टेंगुलर प्रोजेक्शन ऑन द आइदर साइड एट ए राइट एंगल टू ईच अदर इज प्लेस्ड बिटवीन द टू फ्लैंज ड्यूरिंग द मोशन। द सेंट्रल डिस्क व्हाइल टर्निंग द स्लाइड इन द स्लॉट ऑफ द फ्लैंज। पावर ट्रांसमिशन टेक प्लेस बिटवीन द शाफ्ट बिकॉज द पॉजिटिव कनेक्शन बिटवीन द फ्लैंज एंड द सेंट्रल डिस्क। ये देखिए क्या होता है, ये जो कपलिंग में स्लॉट बना हुआ है इसमें शाफ्ट लगा रहता है और ये वाला जो डिस्क है ये डिस्क इसमें एंगेज हो जाता है और इस डिस्क का स्लॉट ये इसमें एंगेज होता है। तो इससे क्या होता है कि एंगेज करने के लिए ये और इस स्लॉट का यूज होता है, जिससे इसमें नट बोल्ट या किसी और सोर्सेस की जरूरत नहीं होती, इस डिस्क के द्वारा एंगेज और डिस एंगेज होता है। कुशनिंग कपलिंग, वन ऑफ द मोस्ट कॉमन यूज फ्लेक्सिबल कपलिंग नाउ वे डे इन द कुशनिंग कपलिंग। द एच पी रेटिंग ऑफ दिस कपलिंग फॉर वेरियस स्पीड रेंज फ्रॉम 0.2 to 450। द टाइप ऑफ कपलिंग इज मेड ऑफ नेचुरल एंड सिंथेटिक रबर इम्प्रिगेटेड विद द कैनवास आर रेयॉन। द हब आर मेड ऑफ सी आई आर स्टील। ये देखिए यहाँ क्या होता है कि ये कपलिंग है, इसमें एक डिस्क यहाँ, एक डिस्क यहाँ और एक ही डिस्क, दो डिस्क रहती है। यहाँ से इसके थ्रू बोल्ट 6 या 8, देखिए एक यहाँ एक यहाँ एक यहाँ एक यहाँ, इस तरह से 4 या 6 या 8 बोल्ट लगा देते हैं। इन बोल्ट को अगर लूज करके और इसको भी लूज करके इसके अंदर यह जो कपलिंग है जो गाड़ियों के टायर के शेप का होता है इसको हमें फिट कर देते हैं। फिट करने के बाद इस बोल्ट को जब हम टाइट करेंगे तो यह प्लेट इसको दबा देता है और यह प्लेट इसको दबा देगा, जिससे क्या होगा कि यह कपलिंग फिक्स हो जाएगी और यह गैप जो है अगर शाफ्ट और रिड्यूसर के बीच में किसी तरह का भी एक्सियल प्ले आया तो वह कुशनिंग इफेक्ट की वजह से इसमें कभी भी एक्सीडेंट नहीं होंगे या टूटेंगे नहीं और आराम से चलते रहेंगे। इसलिए इस रबर का कुछ